हेलो दोस्तों, एसएससी सीजीएल की टाइपिंग को देखते हुए आज हम आपको टाइपिंग सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले टाइपिंग मास्टर पर आपको इस प्रकार से उंगली धरना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको ए पर, एस पर, डी पर और आपको एफ पर रखना है और यहाँ पर आपको इस साइड आपको सेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर, और आपको इस प्रकार से सेटअप भी बना लेना है यदि आपके पास कोई कंप्यूटर की सुविधा नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। इस प्रकार के सेटअप के लिए आपको कीबोर्ड लाना पड़ेगा और मोबाइल में आप इस कनेक्टर को लगाकर इस प्रकार से आप टाइपिंग मास्टर ऐप खुला हुआ है इसके अंदर, तो आप इस प्रकार टाइपिंग मास्टर भी यहाँ पर खोल सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए कनेक्टर भी यहाँ पर शॉर्ट कनेक्टर लाया हूँ मैं यहाँ पर, क्योंकि लॉन्ग वाला जो कनेक्टर होता है वो आपका ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सामने स्क्रीन पर टाइपिंग आपको इस प्रकार से करना है। यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर आप लोगों के सामने टाइपिंग कर यहाँ पर आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप शुरुआत में थोड़ा आप धीमी टाइपिंग ही करें तो सही है, वरना आपकी जो गलती है वो ज़्यादा होने के चांस यहाँ पर रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा सेटअप जो है वो पूरा यहाँ पर सेट हो चुका है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर आपको कीबोर्ड पूरा दिखाते हैं और यहाँ पर आपको पूरा यहाँ पर दिखाएंगे। इस प्रकार से आप देख सकते हैं टाइपिंग आपके सामने यहाँ पर टाइप हम कर रहे हैं, आप देखते जाइए और वो आपका यहाँ पर कलर होता चला जाएगा। जो अक्षर आप यहाँ पर लिखते जाएंगे वैसे ही आपका कलर होता जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको पहले धीमी टाइपिंग करनी है। जब आप थोड़ा सीख जाएं और थोड़ा तेज़ चलने लगें, यानी कि 15-20 पर मिनट की आपकी जब स्पीड आने लगे, तो इसके बाद आपको थोड़ा स्पीड बढ़ा लेनी है अपनी। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों पूरा सेटअप यहाँ पर इस प्रकार से हमने लगाया हुआ है। तो दोस्तों सीजीएल में आपकी क्या होगी, इस बार मेंस जैसे ही आप देने जाओगे तो उसी दिन आपकी टाइपिंग मांगी जा रही है। तो टाइपिंग को बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते दोस्तों, टाइपिंग आपको दिन प्रतिदिन करना है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं टाइपिंग हो रही है। यहाँ पर आप यहाँ पर वीडियो को जूम करके देख सकते हैं सामने, तो मोबाइल में यहाँ पर आपको लिखता हुआ नज़र भी आ रहा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से टाइपिंग आप रोज़ाना करेंगे तो आपकी जो स्पीड है वो आप नेट स्पीड यहाँ पर 35 की रखेंगे, तो वहाँ पर आपको 2000 की आपको वहाँ पर चलानी पड़ती हैं। तो उसमें लगभग आप अप्रॉक्स 27 बार पर मिनट की आपकी स्पीड मांगी जाती है सीजीएल के अंदर, और सीएचएसएल के लिए आपकी 35 बार पर मिनट मांगी जाती है। तो इस प्रकार से दोस्तों यदि आप 35 लेकर चलेंगे तो सीएचएसएल आपका क्लियर हो जाएगा एंड आपका सीजीएल भी क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं टाइपिंग आपकी चल रही है बराबर यहाँ पर।